मिलिए पानी के अंदर रहने वाले उस स्नाइपर से जिसकी पानी की एक ही गोली शिकार को हवा से नीचे गिरा देती है। यह है आर्चर फिश, जो पानी के बाहर उड़ रहे छोटे जीवों का शिकार करने में माहिर है। ये मछली अपने मुंह से पानी की इतनी तेज और सटीक धार छोड़ती है कि कई फीट ऊपर बैठा पतंगा भी सीधे पानी में आ गिरता है। सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि पानी के अंदर से बाहर का सही अंदाजा लगाने के लिए ये मछली रिफ्लेक्शन की बारीक कैलकुलेशन पलक झपकते ही कर लेती है। यानी जहां बड़े बड़े निशानेबाज चूक सकते हैं, वहां इस मछली की वाटर बुलेट कभी फेल नहीं होती। कुदरत का ऐसा अनोखा शूटर क्या आपने पहले कभी देखा है?